मनी प्लांट को धन आकर्षित करने वाला पौधा कहा जाता है, लेकिन कुछ लोगों का मानना है कि चुराकर लगाया गया मनी प्लांट ही बरकत देता है या गिफ्ट में मिला मनी प्लांट ही शुभ होता है। चलिए जानते हैं, मनी प्लांट चुराकर लगाएं या खरीदकर। आगे बढ़ने से पहले कृपया आप चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें। वास्तु के अनुसार चोरी करके लगाया गया मनी प्लांट शुभ फल नहीं देता है। ऐसा करने से मां लक्ष्मी नाराज होती है, इसलिए बरकत या धन दौलत की कामना से मनी प्लांट चुराकर नहीं लगाना चाहिए। वहीं कुछ लोगों का मानना है